अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। ये हमारे पास इन्फिनिटी आई है। इसमें मसला पहले स्टार्टर का था, हमने दूसरा वीडियो इसमें बनाया था, अपने हमारे चैनल में है। स्टार्टर का भी था, उसको चेंज किया, स्टार्टर जलाया था, बैटरी भी चेंज कर दिया। उसमें लो प्रेशर का कोड आ रहा था, तो वो भी हमने क्लियर कर दिया। अभी इसमें मसला ये कि ये सलब बहुत लंबा लेती है, आप देख सकते हो, बहुत लंबा सलब ले रही है, बहुत लंबा। तो इसको हमने स्कैन कर दिया। स्कैन करने पे कोड इसका आ रहा है ये P0345 कैम सेंसर सर्किट बी। तो हमने इसको पूरा मतलब खोल के एक एक सेंसर चेक कर दिया पूरा। तो उसका मसला हमने फॉल्ट पकड़ लिया इसका, तो आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं। ये QS56 इन्फिनिटी है, निसान पेट्रोल, अरमादा, ये सेम आते हैं सब इंजन V8। तो इसका मसला किधर था आपको दिखाते हैं। ये इसका इंजन है, हमने इसको ये मतलब इसका बी सिलेंडर आता है, हेड आते हैं, वो 1 है। तो इसका बी कोड आ रहा है, इसका सेंसर ये 1 नंबर सेंसर बी बैंक 2 का, ये देखो ये लूज़ होता है। तो इसको हम अभी टाइट करने वाले, इसको टी क्लिप की मदद से लगाएंगे। इसको कर दिया हमने टाइट, और स्कैनर पे क्लियर करके वहाँ स्टार्ट कर देते हैं। तो पहले इसको इग्निशन ऑन कर देते हैं और इसको क्लियर करते हैं। ये क्लियर हो गया, इसका स्टार्टिंग चेक करते हैं अभी। अल्हम्दुलिल्लाह भी जल्दी स्टार्ट होते हैं। अगर चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, अच्छे अच्छे कमेंट कर दो। अब देखो अभी स्टार्टिंग बहुत स्मूथ हो गया अल्हम्दुलिल्लाह।